पैसेंजर्स कैसे रहते हैं? पैसेंजर्स भी करते हैं ना फ्लर्ट, वो बार बार बटन दबाएंगे। भाई आप सबने कॉमेडियन का नाम तो सुना गुस्सा नहीं होगा, आता हाँ मिस्टर प्रणीत। काश कर पाते ऐसा हैं। होता है भाई ना, ये इतने बड़े चिराग दे कि तुम्हारी आधे मार पानी लेंगे, पीते तुम्हें थे, खुद ही नहीं फिर पता कूदने चलेगा जाते हैं। कैसे। हाँ भाई ऐसा वो भी होता है। लैंडिंग हंसी के मजाक टाइम पे में, उनको ऑब्वियसली जाना भाई होता हंसी है। मजाक में तुम्हारी ऐसी की तो- तैसी मार लेंगे, क्योंकि भाई ऐसे इनका नहीं नाम ही है करेंगे, मिस्टर no प्रणीत। नहीं मतलब हाँ बात भाई, वो तो मुझे बात जो बिग बॉस में गए थे और भाई अंदर इतनों तो की जाना मार पड़ेगा। रखी है भाई, यहाँ तक कि सलमान खान को It's भी नहीं not छोड़ा। allowed, no? तो बाहर कैसे करेगा वो? वो अभी उसकी बट मर्जी सलमान तो खान भाई, मैं नहीं- सलमान खान बट